हर बार जब बच्चा खांसता है, हर घर में एक नियम अपने आप शुरू हो जाता है, दूध बंद, क्योंकि सबको लगता है कि दूध बलगम बढ़ा देगा। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर छाया शाह, बच्चों की डॉक्टर जबलपुर से। पर सच बताऊं, दूध बंद करने से फायदा कम और नुकसान ज्यादा होता है, क्योंकि बीमारी के दरमियान बच्चों को चाहिए हाइड्रेशन, पोषण और ऊर्जा, और ये तीनों चीजें दूध बहुत आसानी से दे देता है। तो फिर यह गलतफहमी आई कहां से कि दूध बलगम बढ़ा देता है? क्योंकि जब बच्चा दूध पीता है तो मुंह में हल्की सी क्रीमी सी परत बन जाती है और हमें लगता है कि यह बलगम है, पर यह असली में बलगम नहीं होता। यह क्रीमी परत दूध की बनावट के कारण दूध में रही चर्बी और प्रोटीन्स जब मुंह में लगी थूक से मिक्स होते हैं, तब यह क्रीमी परत बन जाती है। तो उसका बलगम से तो कोई वास्ता ही नहीं है। आप एक उदाहरण लीजिए, आपने कभी दही या रबड़ी खाई है? मुंह में थोड़े समय के लिए चिकनाहट रहती है तब, लेकिन इसका यह मतलब तो नहीं है कि शरीर बलगम बना रहा है। ठीक ऐसे ही होता है जब बच्चा दूध पीता है। तो दूध देना कब ठीक नहीं है? अगर बच्चा दूध देने पर उल्टी कर रहा है, या दूध देने पर बच्चे को एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं, या अगर आपके डॉक्टर ने कहा है कि उसे दूध मत दीजिए, तब रुकना ठीक है। पर बेवजह दूध को बंद करना बिल्कुल ठीक नहीं है। इसीलिए बच्चे को चाहे सर्दी हो या खांसी हो, आप बिल्कुल दूध पिलाते रहिए। बच्चे को उसी से ऊर्जा, पोषण और हाइड्रेशन मिलेगा। बीमार होने पर बच्चा जनरली खाना बंद कर देता है, पर दूध पीना बंद नहीं करता। तो दूध इसीलिए भी जरूरी है ताकि आपका बच्चा जल्दी से ठीक हो जाए।